सोशल मीडिया में एक बच्चे पर कुत्ते के हमले का वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल हो रही वीडियो में एक बच्चा गली में खेलते नजर आ रहा है, तभी उस पर कुछ कुत्ते हमला कर देते हैं। इस हमले में बच्चा बुरी तरीके से जख्मी हो जाता है। वायरल हो रहा यह वीडियो उत्तर पूर्वी दिल्ली के हर्ष विहार इलाके का बताया जा रहा है। वीडियो 13 अगस्त का है। एक बच्चा अपने गली में खेल रहा था। इसी दौरान वो दौड़ते हुए गली में बैठे कुत्ते से टकराता है। इसके बाद कुत्ता उस पर हमला कर देता है। ये देख आसपास खड़ा दो और कुत्ता उस पर अटैक करता है। इस हमले में बच्चा बुरी तरीके से जख्मी हो गया है। स्थानीय निवासी ने मंगलवार शाम 6 बजे बताया कि बच्चे का इलाज किया जा रहा है, उसकी हालत स्थिर बताई जा रही है।